इन 10 दिनों में मैंने चूजों के पीछे कितना इन्वेस्ट किया। 2026 की गोल अचीव ब्लॉग में आप सबको स्वागत करते हैं। और आज है डे 15। सुबह सुबह उठ के शिव जी को प्रणाम करते हुए आज का दिन का शुरुआत किया। फिर रोज की तरह पानी पिया और निकल पड़ा रास्ते की ओर। और रास्ते में काफी अंधेरा था। फिर मैंने 2 किलोमीटर तक की वॉकिंग की। उसके बाद आ गया फार्म पर काम करने के लिए। फिर फार्म पे आके अच्छे से काम किया और आज है मेरा चिकन फार्मिंग का डे 10। अभी मैं सीख रहा हूँ फ्री रेंज फार्मिंग कैसे करते हैं, क्योंकि फ्री रेंज फार्मिंग में ज्यादा प्रॉफिट होता है और हमारे घर में बहुत सारा खाली जगह भी है, तो मैं फ्री रेंज फार्मिंग आराम से कर सकता हूँ। और इन 10 दिनों में मैंने इस छोटे से फार्म पर 2830 का इन्वेस्टमेंट किया है। वैसे तो इन चूजों को 15 डेज तक बॉर्डर में रखना चाहिए, लेकिन मैं 10 दिनों में ही खोल दूंगा, क्योंकि इस छोटे से जगह में चूजों को रहने में दिक्कत हो रहा था। फिर हम 3 दोस्त मिलके चले गए चाय पीने के लिए। उसके बाद फिर से घर में आके किया फार्म में काम। और आज मैं 1 घंटा खड़ा होकर पढ़ाई करूंगा। ये एक छोटा सा चैलेंज है, कभी कभी छोटा छोटा चैलेंज लेना पड़ता है। मैं अभी करता हूँ खड़ा होकर पढ़ाई। मिलते हैं कोई इंटरेस्टिंग ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।